फागुन की हवा चली है, सरसों मुस्कुराई है, कोयल कूकी है और हिंदी साहित्य के पन्नों पर बिखर गए हैं रंग। होली सिर्फ एक त्योहार नहीं, यह हिंदी साहित्य की आत्मा में बसा उत्सव है। आज के इस विशेष वीडियो में हम जानेंगे होली का वर्णन हिंदी साहित्य में कैसे हुआ, किन कवियों ने होली को अमर बना दिया, भक्ति, रीतिकाल और आधुनिक युग में होली का रूप कैसा रहा। तो आइए रंगों की इस साहित्यिक यात्रा पर चलते हैं। हिंदी साहित्य का स्वर्णिम काल भक्ति काल। यहाँ होली केवल रंगों का खेल नहीं बल्कि भक्ति का माधुर्य है। सूरदास ने अपनी रचनाओं में राधा कृष्ण की होली का मनमोहक वर्णन किया। उनकी पंक्तियां आज विरज में होरी रे रसिया बरजोरी रे रसिया। यह केवल गीत नहीं, यह ब्रज की जीवंत झांकी है, जहाँ कृष्ण रंगों में भीगते हैं और गोपियां प्रेम में। मीराबाई के लिए होली थी ईश्वर से मिलन का उत्सव। मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरों न कोई। मीरा की होली में बाहरी रंग नहीं, भीतर का प्रेम रंग प्रमुख है। कबीर ने कहा, होली खेलूंगी कह विश्राम। कबीर के लिए होली आत्मज्ञान की होली है, जहाँ अज्ञान की होलिका जलती है। रीतिकाल में होली बन गई श्रृंगार और सौंदर्य का उत्सव। बिहारी ने अपने दोहों में न्यायिक भेद और श्रृंगार रस के साथ होली का चित्र खींचा। यहाँ रंग केवल अबीर नहीं, नायिका की लाज, मुस्कान और चंचलता है। केशवदास ने राज दरबारों की भव्य होली का वर्णन किया। रीतिकाल में होली राजाओं की शान और रानियों के श्रृंगार से जुड़ गई। आधुनिक साहित्य में होली ने सामाजिक रूप लिया। प्रेमचंद ने गांव की सादगी और सामाजिक यथार्थ के साथ होली को जोड़ा। उनकी कहानियों में होली गरीब और अमीर के बीच का फर्क भी दिखाती है। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ने प्रकृति और मानवीय संवेदना के साथ होली को जोड़ा। उनकी रचनाओं में होली बसंत का संगीत है। हरवंश राय बच्चन ने लिखा, मिट्टी का तन मस्ती का मन। यहाँ होली जीवन का दर्शन बन जाती है। हिंदी साहित्य में होली के कई अर्थ है। प्रेम और मिलन, बुराई पर अच्छाई की जीत, सामाजिक समरसता, प्रकृति का उत्सव, आत्मा का शुद्धिकरण। होलिका दहन का वर्णन हमें याद दिलाता है, अहंकार की आग में सत्य कभी नहीं जलता। ब्रज क्षेत्र में होली का विशेष स्थान है। मथुरा, वृंदावन, ब्रज भाषाओं के कवियों ने होली को अमर बना दिया। फाग और होली आज भी गांव में गाए जाते हैं। ब्रज की होली में शब्द भी रंग जाते हैं। भारतीय काव्य शास्त्र में रस का महत्व है। होली में प्रमुख रस श्रृंगार रस, हास्य रस, भक्ति रस, शांत रस। इसलिए हिंदी साहित्य में होली सबसे बहुरंगी उत्सव बन गई। होली हिंदी साहित्य की आत्मा में बसी है। सूर से लेकर बच्चन तक, भक्ति से लेकर आधुनिकता तक, हर युग ने होली को अपने रंग में रंगा। होली हमें सिखाती है, रंग मिटते हैं प्रेम नहीं, बुराई जलती है सत्य नहीं, भेद मिटते हैं मानवता नहीं। अगर आपको यह साहित्यिक यात्रा पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में लिखें हिंदी साहित्य अमर रहे। चैनल को सब्सक्राइब करें और याद रखिए, होली केवल रंगों का त्यौहार नहीं, यह शब्दों का उत्सव है। रंगों भरी शुभकामनाएं।